25 साल की उम्र बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए तुम 20 साल की उम्र में ही सक्सेस होकर दिखाओ। लेकिन सक्सेस होना इतना आसान नहीं, इसलिए इन बातों को फॉलो करो। तुम कहीं भी जाओ, कैसी भी सिचुएशन में रहो, लेकिन अपने गोल को मत भूलो। नंबर 2, जिस एज में अभी तुम हो ना, उस एज में तुम्हें बहुत सारा हार्मोन अट्रैक्शन होगा, लेकिन तुम्हें सक्सेस होने के लिए ब्रह्मचारी बनना होगा। नंबर 3, अपने माँ बाप की दुआएं हमेशा लेते रहो, क्योंकि जहाँ मेहनत काम नहीं आती वहाँ दुआ काम आती है। अगर तुम ऐसा करने को तैयार हो तो कमेंट में लव यू माँ जरूर लिखना, और दिल करे तो लाइक और